हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये MP3 ब्लूटूथ जो है कार्ड है, जो कि इसको ब्लूटूथ पैनल भी बोलते हैं, ब्लूटूथ मॉड्यूल भी बोलते हैं। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि इसमें साउंड नहीं चल रहा है। तो दोस्तों जब हम इसमें साउंड चलाते हैं तो इसमें साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों आज मैं इसको सही करके आप लोग को दिखाऊंगा। और दोस्तों वीडियो पर नए हैं तो इसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए दोस्तों। और अब हम चलते हैं, आप लोग को सही करके इसको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप लोग जो है वीडियो पर बने रहना। और दोस्तों वीडियो जो है देखना, आप लोग को बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। और दोस्तों अब इसमें देखिए दोस्तों, मैं 5 वोल्ट लगाता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने 5 वोल्ट लगा दिया। अब दोस्तों RL लेफ्ट राइट के कनेक्शन लगाता हूँ। दोस्तों देखिए दोस्तों RL लेफ्ट राइट के कनेक्शन लगा दिया है। अब हम इसका जो है साउंड देखिए दोस्तों, इसमें साउंड नहीं आता है। और अब हम देखिए दोस्तों यहाँ पे टच करेंगे हल्का सा। अभी आप लोग देखिए दोस्तों, यहाँ से भी नहीं हो रहा है। और यहाँ पे देखेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा साउंड आ रहा है और यहाँ पे भी आ रहा है। आप लोग सुन रहे होंगे, आवाज़ आ रही होगी हल्की सी। और हम थोड़ी सी आवाज़ जो है फुल कर देते हैं। देखिए दोस्तों इस तरीके से फुल है आवाज़। और अब हम जो है यहाँ से इसको हम देखिए दोस्तों आवाज़ आ गई। हम थोड़ा सा जूम करके आप लोग को दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे ये रेजिस्टेंस देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगेंगी, एक यहाँ लगेगी और एक यहाँ लगेगी। दोस्तों यहाँ पे ये रेजिस्टेंस नहीं लगा है और इसको आप इस तरीके से शॉर्ट करेंगे, चलने लगा। और दूसरा भी दोस्तों यहाँ पे भी शॉर्ट करेंगे तो भी चलने लगा। तो दोस्तों अब हम यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगाएंगे। आप लोग को दिख रहा होगा कि यहाँ पे रेजिस्टेंस नहीं लगी है। देखिए दोस्तों एक यहाँ पे नहीं लगी, एक यहाँ पे नहीं लगी है। तो दोस्तों इस तरीके से इसमें प्रॉब्लम है। और इसमें देखते हैं दोस्तों इसमें भी क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, क्योंकि ये भी जो है इसमें भी साउंड नहीं चल रहा है। तो देखिए दोस्तों मैंने इसको लगा दिया और इसमें देखिए दोस्तों सब कुछ लगा हुआ है, रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है। देखिए दोस्तों दोनों रेजिस्टेंस भी लगा है, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ पे भी लगा है, बट फिर भी जो है ये साउंड नहीं आ रहा। तो अब दोस्तों हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों, ये IC को हल्का सा दबाएंगे, देखते हैं चलता है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये चल गया। इसमें क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, ये IC जो है सही से सोल्डिंग नहीं है। तो दोस्तों इस IC को हम जो है सोल्डिंग करेंगे और ये हमें पता कैसे चलेगा कि दोस्तों ये फॉल्ट कहाँ का है। दोस्तों ये फॉल्ट हमारा यहाँ से जो ये सेक्शन है यहीं का है, यहाँ का। तो दोस्तों अभी हम इसको सही करके आप लोग को दिखाते हैं। पहले हल्का सा दोस्तों इसमें जो है पेस्ट लगाएंगे। देखिए दोस्तों पहले हल्का सा पेस्ट लगाएंगे यहाँ पे इस तरीके से। अब दोस्तों क्या करना है, हमें हल्का सा दोस्तों इस तरीके से, देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें सोल्डिंग कर देना है। देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें सोल्डिंग कर देना है दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों साउंड आता है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये हमारा साउंड आ गया। अब एक बार USB भी हम चला के देखते हैं दोस्तों। USB भी चल रही है। देखिए दोस्तों ये एकदम ओके हो गया। अब हम इसको भी सही करके आप लोग को दिखाते हैं। इसमें दोस्तों क्या करना है, USB भी चला दिया देखिए दोस्तों ये एकदम ओके हो गया। और इसमें भी जो USB जो है साउंड प्रॉब्लम था दोस्तों, इसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने दोनों ब्लूटूथ पैनल सही कर दिया है। और दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा वीडियो, और दोस्तों वीडियो से आप लोगों को कुछ सीखने का मिला हो तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों जो है डेली अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। अगर आप लोग को ब्लूटूथ का ज़रूरत है तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।